हेलो एवरीवन, तो आज है एके फार्म ब्लॉक 4 और आज हम जा रहे हैं हाईवे से होते हुए गवर्नमेंट वेयर हाउस की तरफ, जहां पर हम अपनी ट्राली में लोड कराएंगे यूरिया, जो एक तरीके की नाइट्रोजन होती है और ये यूरिया पेड़ों में डालने में काम आता है। सबसे पहले हम पहुंचे यूरिया की स्लिप लेने, फिर हमने दूसरों की ट्रालियों में यूरिया लोड होने का वेट किया। A few minutes later. और फिर बारी आई हमारी ट्राली लोड होने की और हमने हमारी ट्राली लोड कराई और हम निकल गए हमारे फार्म की तरफ। तो हम हो गए थे लेट, तो अंधेरा हो गया था और हम पहुंचे फार्म और हमने चेक किया कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। जब हमें कोई प्रॉब्लम नहीं लगी तो हम अपने घर की तरफ वापस चल दिए। ऐसे ही व्लॉग्स के लिए हमें सब्सक्राइब करें।